पुअर यार तूने सोचा, तूने जो गाड़ी ली गलती से भी कोई सामने स्कूटर वूटर पे आ रहा है उसने ठोक दी, फिर क्या? अगर तूने फिर नई ठोक गाड़ी दे, ठोक दे। 10 10 10 तो बहुत कम बताएं। अरे तो डेंट ही पड़ेगा ना, इसे जोर से थोड़ी ठोकेगा 100 की स्पीड पे। बट वैसे है ही नहीं मेरे पास वैसी कार तो